दिन एक कुत्ता और बिल्ली को बहुत भूख लगी। दोनों ने सोचा आज कहीं से कुछ अच्छा मिल जाए। तभी उन्हें खुशबू आई गर्मा गर्म आलू के पराठों की। दोनों धीरे धीरे एक घर के पास पहुंच गए। कुत्ते ने कहा, मैं ध्यान भटकाता हूँ, तुम पराठा उठा लेना। कुत्ता जोर जोर से भौंकने लगा, भान भान भान। घर वाले बाहर देखने आए। उधर बिल्ली चुपके से रसोई में घुसी और पराठा उठाने लगी, पर पराठा इतना गर्म था कि बिल्ली उछलकर बोली, म्याऊं, तवे जैसा गर्म। उसकी आवाज सुनकर कुत्ता भी चौंक गया और बोला, अरे प्लान था चोरी का, न कि नाचने का। दोनों भागे, कुत्ता आगे, बिल्ली पीछे। आखिर एक पेड़ के नीचे पहुंचकर पराठा आधा आधा बांट कर खाया। कुत्ता बोला, आज नहीं तो हम दोनों भूखे ही रह जाते। बिल्ली हंसकर बोली, हाँ, और थोड़ा दिमाग ठंडा रखते तो पराठा भी ठंडा मिलता। और दोनों फिर अगले दिन नया मिशन प्लान करने निकल पड़े।